अरे मम्मी मम्मी आप कहाँ जा रही हो? अरे बेटा मैं खेत से सब्जी तोड़ने जा रही हूँ। अरे वाह मम्मी फिर तो मैं भी चलूंगी। चलिए मम्मी। अरे बेटा सही से बैठो। अरे मम्मी चलिए। अरे मम्मी मम्मी ये देखिए कितने सारे फूल हैं। मम्मी मैं इनको तोड़ लेती हूँ। अरे हाँ बेटा लाल रंग के फूल होंगे तभी तोड़ना। अच्छा ठीक है मम्मी ये तो बहुत अच्छे लाल है, इसको तोड़ लेती हूँ। अरे मम्मी ये देखिए कितने लाल रंग के फूल है। अरे हाँ बेटा तुमने तो सच में लाल रंग के फूल तोड़िए। कितना अच्छा है। अरे मम्मी आपने मेरा फूल खा लिया। अरे बेटा ये फूल नहीं था, ये एक फल था। अरे मम्मी तो फिर आपने मुझसे झूठ बोला कि लाल रंग के फूल होते हैं। मैं आपको छोड़ूंगी नहीं, जाइए मैं आपसे नहीं बोलूंगी। अरे दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। आप मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।